तुम इसके डिगिन खोलो, इंजन के मैन ढीले करो, क्या कर रहे हो? इसका ख्याल करना है। हाँ आ गया बेटे, आ गया, चला दे। सही चल रहा है ना सब काम? सही है सही है। मशीन चल रही है वर्कशॉप के अंदर, मशीन चल रही है, मशीन चल रही है। ठीक है, मैं इसको अपडेट करूँगा ना, मशीन कर रहे हैं इंशाल्लाह, फिर आपको बताते हैं आगे कैसा चल रहा है। जब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।